एक ख्याल, फिर मैं 2 नज़में पढ़ूँगा। जलील होने से वैसे तो नफ़रत होनी चाहिए। माइक नहीं चल रहा है, मैं बंद कर देता हूँ। हाँ भाई, बगैर माइक ही कर लूँ। हेलो, आवाज़ आ रही? जलील होने से वैसे तो नफ़रत होनी चाहिए, मगर हम शायर हैं, हमें आदत होनी चाहिए। मगर हम शायर हैं, हमें आदत होनी चाहिए। मैं शायर हूँ और अभी तक जिंदा हूँ। मैं शायर हूँ और अभी तक जिंदा हूँ। आप लोगों को मुझ पर लानत होनी चाहिए। आप लोगों को, बहुत शुक्रिया, आप लोगों को मुझ पर लानत होनी चाहिए। अब 2 नज़में पढ़ूंगा मैं। पहली नज़्म का उन्वान है जॉन एलिया। पहली नज़्म का उन्वान है, वो शेर पढ़ो यार, सहेलियों वाला शेर पढ़ दो। वो दीवार वाला भी पढ़ना, गजल वाला नज़्में रह जाएगी मेरी यार। वो गजल पढ़ो। नहीं, वो कुछ और कह रहे हैं यार। वो सबको एड्रेस बांध रखे हैं हमने पैर अपने बेड़ियों से। बांध रखे हैं हमने पैर अपने बेड़ियों से। आवाज़ दब रही है दिल की खामोशियों से। आवाज़ दब रही है दिल की खामोशियों से। तितलियाँ जा बैठी हैं उसके गुलाब होठों पर। तितलियाँ जा बैठी हैं उसके गुलाब होठों पर। अब फूल खुशबू ले रहे हैं तितलियों से। अब फूल खुशबू ले रहे हैं तितलियों से। उन लड़कियों ने हसीन मोहब्बत को ज़ाया किया। उन लड़कियों ने हसीन मोहब्बत को ज़ाया किया। लेती हैं जो इश्क में मशवरे सहेलियों से। लेती हैं जो बहुत शुक्रिया, लेती हैं जो इश्क में मशवरे सहेलियों से। अब एक नज़्म है, उन्वान है उसका जॉन एलिया। जॉन, मुझे सीखना है तुमसे खून थूकना। जॉन, मुझे सीखना है तुमसे खून थूकना और अपने आप को बर्बाद लिखना। मुझे सीखना है वो फ़न खुदकुशी कि खुद को ही भीड़ में नायाब लिखना। सीखना है वो मुझे बेबसी का आलम और हर खुशी को एक झूठी किताब लिखना। जिक्र आएगा जब कभी फारिया का, जिक्र आएगा जब कभी फारिया का, तो दर्द को अपनी रगों में भर लेना। वो जो गई तो गोया नींद भी ले गई, मुझे सीखना है उससे नींद का कत्ल करना। वो जो गई तो गोया नींद भी ले गई, मुझे सीखना है उससे नींद का कत्ल करना। चाहत है ज़रियून जैसी औलाद मयस्सर हो। चाहत है ज़रियून जैसी औलाद मयस्सर हो कि जिसके बाद मेरी ज़िंदगी और भी बदतर हो। एक तरफ वो मुझको कहे नाकारा बाप, एक तरफ मेरे सीने में कोई खंजर हो। चाहिए वो मुझे सलीम जाफरी का साथ। चाहिए वो मुझे सलीम जाफरी का साथ। वो एक दोस्त जो मेरी वीरानियों की पनाह था, वो जो मेरी तलखियों को पी गया हंसकर, वही तो मेरी बिखरी ही दुनिया की पनाह था। हाँ मुझे जलन है हर एक उस शख्स से। हाँ मुझे जलन है हर एक उस शख्स से जो आज के दौर में थोड़ा भी खुश है। ये हंसी, ये ठहाके, ये चहचहाता हुआ जहाँ, मेरी आंखों में तो सब ये कश्मकश है। मुझे सीखना है हर मुस्कुराहट पर जलना और हर जश्न को दिल का अजाब लिखना है। वो अलीगढ़, वो अमरोहा, वो गलियाँ पुरानी। वो अलीगढ़, वो अमरोहा, वो गलियाँ पुरानी। वो कराची की शामों की वीरानियाँ। वो जो कहता था मैं भी बहुत अजीब हूँ, मुझे सीखनी है उसकी वो हैरानियाँ। मुझे सीखनी है उसकी वो हैरानियाँ। एक हाथ में शायद, एक हाथ में गुमान। एक हाथ में शायद, एक हाथ में गुमान। और हर पन्ने को एक इस्तराब लिखना है। मुझे सीखना है वो खून थूकना और फिर उस लहू से नया इंकलाब लिखना है। मुझे सीखना है जॉन की तरह अपने ही वजूद को एक ख्वाब लिखना है। और इन सब के बदले में मैं जॉन, इन सब के बदले में मैं जॉन तुम पर ज़रा एक एहसान करूँगा, तुम्हारा एक अधूरा ख्वाब पूरा करूँगा। तुम तो मरे थे बड़े ज़ईफ़ होकर, मैं तुम्हारे लिए बड़ी जवानी में मरूँगा। मैं तुम्हारे लिए बड़ी जवानी में मरूँगा। एक आखिरी नज़्म का उन्वान है क्या पहना था। संजीदा है, थोड़ी शांति से सुनिएगा।
कि वो शाम बड़ी ही सादा थी, ना दिल में कोई खटका था, न घर की जानिब चलती थी, ना जहन में कोई झटका था। सूरज भी थक कर सोया था, तारों ने आंखें खोली थी, गलियों में सन्नाटा सा था, पर रूह मेरी तो बोली थी। पहनावा मेरा सादा था, सर पर चादर की ओट भी थी, न चाल में कोई नखरा था, न मन में कोई खोटी थी। मर्यादा की उस रेखा को मैंने कभी न लांगा था, अपने घर की चौखट का बस एक सुकून ही रब से मांगा था। न जेवर की कोई चमक थी, न होठों पर कोई लाली थी, न नजरों ने गुस्ताखी की, न बातों में खुशहाली थी। मैं रास्ता अपने चलती थी, निगाहें नीची रखे हुए, पर वक्त खड़ा था रास्ते में जुल्म के खंजर पकड़े हुए। अचानक सन्नाटे को चीर कुछ साए आगे आए थे, वो शक्ल से तो इंसान थे पर हवस साथ लाए थे। मेरी राहों को रोका उन्होंने, मेरा घेरा सख्त बना डाला, मासूमियत की सूरज पर एक गहरा दाग लगा डाला। मैंने हाथ जोड़े, मिन्नत की, मुझको घर जाने दो, बूढ़े माँ बाप के चेहरे पर एक मुस्कान सजाने दो, पर पत्थर दिल उन लोगों ने जरा रहम न आया था। हैवानियत ने फिर अपनी विभस्त रूप दिखाया था, न कपड़ों की परवाह उन्हें, न मेरी चीख का डर ही था। मेरे पावन से उस आंचल पर वहशियों का सर ही था। जोर जबरदस्ती ने मेरी सारी ताकत तोड़ दी, सांस ने जैसे जीने की अब आस ही अपनी छोड़ दी। एक एक करके उन सब ने मर्यादा को रोन दिया, मेरी रूह की कोमल बगिया को पैरों तरे मरोड़ दिया। दर्द की जिसे मैं कह ना सकूं, रग रग में जहर सा दौड़ गया। वो लम्हा मेरी आंखों में बस खौफ के मंजर छोड़ गया। जब प्यास बुझाकर अपनी वो उस अंधेरे में गुम हुए, मैं मिट्टी पर एक लाश बनी, बिखरे जिसके तिनके हुए। मेरा जिस्म लहू में डूबा था, मेरी सांस उखड़ी उखड़ी थी। इंसानियत उस जंगल में शायद मरकर ही सुखड़ी थी। वो चादर जो मेरा जेवर थी अब चितड़े चितड़े बिखरी थी। वो पाकीज़ा सी मूरत अब एक गम की सूरत उतरी थी। कैसे मैं खड़ी हूँ, पाँव में जान न बाकी थी, पर घर में जानने की अब हसरत थोड़ी सी बाकी थी। ख्याल आया जब अब्बा का तो दिल सीने में काँप गया। उनकी पगड़ी का उजालापन जैसे खा कोई सांप गया। वो भाई जो मुझको चिढ़ाता था कि तू तो रानी है इस घर की, क्या देख सकेगा वो हालत अपनी इस छोटी सी बहन की। वो माँ जो मेरी आहट पर चूल्हे से दौड़ आती थी, मुझको ज़रा सी चोट लगे तो ज़ोर ज़ोर चिल्लाती थी। उस माँ को मैं क्या बोलूँगी, ये दाग कहाँ से लाई हूँ। बिना मौत के मैं अपनी खुद मैयत उठा लाई हूँ। सोचा कि दुनिया पूछेगी उस रास्ते से क्यों गुजरी थी, क्या पहना था उस लड़की ने, क्या नीयत उसकी उतरी थी। यही सोच कर रूह मेरी शर्मिंदगी में डूब गई। बेगुनाह होकर भी क्यों मैं मुजरिम सी उब गई। घिसट कर जख्मों सब में अपनी दहरी पहुंची थी। सब सोए थे उस आंगन में, मैं चुपके से अंदर गई। ना आईने से आँख मिली, ना दीवारें अब अपनी थी। जो घर मेरी कभी जन्नत था वहाँ सजी अब कब्रें थी। नहाया मैंने दरिया सा पर दाग नहीं वो छूट सके। और जालिम मेरे बचपन के सब सपने जैसे लूट गए। पानी की हर एक बूंद तेज़ाब जैसी लगती थी। मेरे जिस्म की ये गंदगी मौत से बदतर लगती थी। देखा जब अपने कमरे में वो कोना जहाँ मैं पढ़ती थी, वो गुड़िया, वो किताबें जिनसे अक्सर मैं लड़ती थी। अब सब कुछ पराया लगता है, मैं खुद से भागना चाहती हूँ। इस जलील भरी ज़िंदगी से मैं दामन छुड़ाना चाहती हूँ। फिर नज़र गई उस पंखे पर और उस रेशम की डोरी पर जो अंत करने आई थी इस दर्द भरी मजबूरी पर। मैंने खत लिखना चाहा पर हाथ बुरी तरह काँप गए। अल्फाज मेरे उस कागज़ पर आंसू बनकर छाक गए। मैंने फंदा तैयार किया और उस स्टूल पर जाकर खड़ी हुई। बचपन की सारी यादें आंखों के आगे अड़ी हुई। एक पल को सोचा रुक जाऊं, फिर वहशत याद आ जाती थी। वो गंदी शक्लें, गंदी बू फिर जहन में छा जाती थी। अलविदा अब्बा, अम्मी माफ़ करना, बस यही लबों पर आया था। फिर अंधेरे ने फिर अपनी मुझको आगोश में दबाया था। सवेरा हुआ जब उस घर में कोई उजाला ना आया था। सूरज ने पहली किरण ने भी अपना मुंह लटकाया था। अम्मी उठी मुस्काती हुई, लाड़ों को आज जगाऊं मैं, देर तलक वो सोई है उसको नाश्ता करवाऊं मैं। दस्तक दी जब दरवाजे पर कोई जवाब ना आया था। एक अनजाना सा खौफ अचानक दिल पे उनके छाया था। अब्बा ने जब धक्का मारा तो चर से दरवाज़ा खुल गया। घर का सारा चैन व अमन उस पल में ही धुल गया। सामने उनकी बिटिया थी जो फंदे से झूल रही थी।
सामने उनकी बिटिया थी जो फंदे से झूल रही थी, नीली पड़ गई थी उसकी काया, हवा में वो झूल रही थी। अम्मा की वो चीखें गूंज गईं, आसमान भी काँप उठा। अब्बा की वो आंखों में पानी जैसे पत्थर सा जम उठा। भाई ने जब उतारा नीचे अपनी प्यारी बहना को, देख ना सका पाया अपनी वो गुड़िया सी उस काया को। बिखरे बाल, नीले होठ, जिस्म पे नीले निशान थे। वो निशान चीख कर कहते थे कि वो कितने हैवान थे। पर भीड़ में बैठी औरतें आपस में कानाफूसी करती थी। भीड़ में बैठी औरतें आपस में कानाफूसी करती थी। इतनी रात को बाहर वो आखिर क्यों ही फिरती थी? कुछ तो गड़बड़ हो गई ही जो ऐसा मंजर हो गया। आबरू गई तो मरना ही था, घर का नाम भी खो गया। क्या गलती थी मेरी घर की, मैं राह अकेले चलती थी। क्या गलती थी मैं अपनी उम्मीदों में ही पलती थी। कुछ गलत पहना था मैंने, ना कुछ गलत इशारा था। फिर क्यों मेरी उस्मत को उन कुत्तों ने ही मारा था। ए पढ़ने वालों, मेरी ये आखिरी अर्जी सुन लेना, किसी और की बेटियों को तुम ऐसे न मरने देना। गुनहगार वो वैशी थे, मैं तो पाको साफ थी। पर तुम्हारी सोच नहीं, मेरी लिखी हर एक आखिरी मात थी। मेरी चिता की आग में अपने पाखंड को जला देना। मेरी चिता की आग में अपने पाखंड को जला देना। औरत के सम्मान को ही अपना धर्म बना लेना। कफन में लिपटी पूछ रही हूँ कब तक ये मंजर होगा। कफन में लिपटी पूछ रही हूँ कब तक ये मंजर होगा। जब तक तुम्हारी सोच न बदलेगी, हर घर ये खंजर होगा। और जब तक क्या पहना था इस पर बात अटकेगी। जब तक क्या पहना था इस पर बात अटकेगी। तब तक मुझ जैसी हर लड़की फंदे पर ही लटकेगी। तब तक मुझ जैसी हर लड़की फंदे पर ही लटकेगी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।